साइंसदानों ने वो पौधा ढूंढ लिया जिसका कुरान में जिक्र है। सहरा में पैदा होकर गर्म मौसम में सूख कर मर जाने वाला ये पौधा 100 साल बाद भी अपने मुर्दा जिस्म के साथ सफ़र करता है, पानी तक पहुंचता है। पानी छूते ही इसकी शाखें हरकत करके खुल जाती हैं। मगर बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। वो अपने रब की तरफ से बारिश का इंतज़ार करता है, उससे पहले कि इसकी शाखें दोबारा सूख जाएं, और फिर रहमत बरसती है और ये पौधा ज़िंदा हो जाता है, बिल्कुल ऐसे जैसे इस कुरान में ज़िक्र है। और वो अल्लाह है जो पत्थरों में से बीज और फलों को पैदा करता है और वही मुर्दे में ज़िंदगी डालता है। सुभान अल्लाह।